दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट लेकर के आया हूँ आपको जानकारी देने के लिए। क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट इतनी ही बेहतरीन है जो कि किसी को अगर लंग्स प्रॉब्लम है, किसी को छाती में प्रॉब्लम हो रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, कफ फंस रहा है, तो उसको रिलीज करने के लिए और जैसे कि खांसी को दूर करने के लिए, हाफनी को दूर करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक न्यूबलाइजेशन मशीन लाया जिसका नाम है न्यूबलाइजेशन मशीन। ये ऑलरेडी ये रेडी नेवी नाम का एक न्यूबलाइजेशन मशीन है जो हम लोग इसमें इस तरह का बटन का व्यवस्था किया गया है। जो चूँकि इस मशीन से हम लोग न्यूबलाइज करते हैं और यहाँ पे ये इसमें एक कॉर्ड है, कॉर्ड दिया गया है। इस कॉर्ड को हम लोग यहाँ पे इंसर्ट करते हैं पावर में 440 पावर में, यहाँ पे ऑन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक इसका अपना भी मशीन में पावर दिया गया है जिससे यहाँ पे मशीन स्टार्ट होता है। और इस मशीन को स्टार्ट करने का प्रोसेसिंग इस प्रकार से है जो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। ये इस तरह का यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे इस तरह का मशीन स्टार्ट होता है। और इसमें जो है पाइप हम लोग कनेक्ट करते हैं, जो पाइप जो है ऑलरेडी हमारे क्या है अवेलेबल है। इसको फेस मास्क इस तरह का फेस मास्क पाइप है जो हम लोग मास्क पे ऐसे लगाते हैं और लगा करके, और इसका वायर इसका जो यहाँ पे कनेक्ट करते हैं इसमें ऐसे कनेक्ट करके, और हम लोग इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं और ये ऑलरेडी फिट हो गया। और इसको हम लोग ऐसे लगा देते हैं जो कि इसमें डोबाकोट और डोवलिन जो एम्पुल होता है वो हम लोग इसमें डाल कर डाइल्यूट करके, और पेशेंट को 2 से 3 बार 3 से 4 बार जरूरत अनुसार से डॉक्टर जैसे एडवाइस करते हैं उस अनुसार से हम लोग थेरेपी देते हैं और उसको खांसी से, हफनी से उसको निजात दिलाते हैं। हमारा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू।